चारों ओर हल्की बारिश हो रही है। उसके आसपास मिसिंग लिखे पोस्टर बिखरे हैं। पिल्ले की आंखों में उम्मीद और उदासी दोनों हैं। हर बार जब कोई गाड़ी या व्यक्ति गुजरता है, पिल्ला सिर उठाता है, आंखों में उम्मीद लिए, लेकिन हर बार निराशा मिलती है। पिल्ला थका और भूखा है। दुकान वाला उसे एक बिस्किट फेंकता है और वह धीरे से खाता है, लेकिन तुरंत वापस उसी जगह चला जाता है। बारिश में भीगता पिल्ला एक छोटी बच्ची छतरी लिए पास आती है।